अभी मजा आएगा ना भिड़ो। नेक्स्ट पेशेंट। डॉक्टर साहब, वो मुझे है ना अपने दोनों छेद के बीच में ना एक और छेद करवाना है। क्या मैं जान सकती हूँ कि आप अपने दोनों छेदों के बीच में एक और छेद क्यों करवाना चाहती हैं? वो मेरा धंधा है ना आजकल बहुत ज्यादा अच्छा चल रहा है, सोच रही हूँ एक और ब्रांच खुलवा लूँ।